सो गाइस वी आर गोइंग टुवर्ड द सोयल वाटरफॉल. आप लोगों को पूरा दिखाएंगे व्लॉग में, सो स्टे ट्यून्ड. ब्रो यहाँ पे बेस्ट चीज़ ये है कि आपको वाटरफॉल के साथ साथ यहाँ पे बैठने का, खाने का, पीने का एवरीथिंग इज़ हेयर. सो लाइक यू कैन लिटरली चिल. बहुत ही ब्यूटीफुल एंड ऑसम फॉरेस्ट है. लाइक हु डोंट लव दिस प्लेस ब्रो. देखो यार.